અમદાવાદના નવરંગપુરા ખાતે શ્રી દેસાઈ ફિલ્મ પ્રોડક્શન દ્વારા આવનાર ગુજરાતી ફિલ્મ એકલો રબારીનું મુહૂર્ત શોટનું આયોજન કરવામાં આવ્યું જેમાં મુંબઈથી પ્રસિદ્ધ અને વરિષ્ઠ અભિનેતા શાહબાઝ ખાન ખાસ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા આ પ્રસંગે આ ફિલ્મના અભિનેતા ગોપાલ દેસાઈ રાકેશ પાંડે દેવાભાઈ પ્રોડ્યુસર દિવ્યબેન મેલેડી માતાના ભુવાજી શિવાજી બાપુ ફિલ્મ ડિએટ્રીબ્યુટર वंदन भाई शाह दिनेश भाई राज पुरोहित नारायण भाई देसाई सहितनी फिल्मनी स्टार कास्ट म्यूजिक कंपोजर सहित महानुभाव उपस्थित રહ્યા હતા આ મુહુરત પ્રસંગે બે નવી ફિલ્મ SS રામા અને પ્રાણ પ્રીતના બાંધ્યા બંધન ના પોસ્ટર પણ રિલીઝ કરવામાં આવ્યા હતા આ ફિલ્મ ને લઈ અભિનેતા સાહબાસ ખાન સહિત ઉપસ્થિત લોકો એ પોતાની પ્રતિક્રિયાઓ આપી હતી આજ મેં અમદાવાદ આયા હું બહુત અચ્છા લગાય और ये हमारे गोपाल देसाई की पिक्चर की लॉन्चिंग है एक लोराबारी उसके लिए मैं आया हूँ और यहाँ पर हमारे देव देवांग भाई और बहुत सारे हमारे नारकर साहब राइट नारकर साहब हैं और राकेश पांडे जी दिव्या बहन सब लोगों से यह मुलाकात हुई बहुत अच्छा लगा और गुजराती फिल्में गुजराती फिल्में बहुत अच्छी चल रही हैं सुना आजकल और मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि और भी अच्छी फिल्में चलें इस तरह के यंगस्टर्स जब आके फिल्म बना रहे हैं अच्छी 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 भावना के साथ और एक पॉजिटिविटी के साथ तो मुझे बहुत उम्मीद है कि गुजराती सिनेमा जो है हमेशा से चलता आया है और चलेगा और आप लोगों से दर्शकों से मैं ये विनती करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा जो यंग फिल्म मेकर्स हैं जो नए फिल्म मेकर्स हैं जो आगे बढ़ के फिल्में बनाना चाहते हैं गुजराती में उनको सपोर्ट करें उनकी फिल्में देखें और थिएटर में जाकर देखें और मैं ख़ुद गुजराती फिल्मों मैंने दो तीन चार फिल्म तीन, तीन फिल्में की हैं पहले और अब भी गोपाल देसाई के साथ गुजराती फिल्मों में जुड़ना चाहता हूं और आप लोग सब खुश रहिए आबाद रहिए आ, उस उस टाइम की बात पूछ रहे हो उसकी और अभी तक तो की बहुत लंबी कहानी है बहुत लंबी जर्नी है लगभग तीस साल हो गए और मैं जब शुरू हुआ था चंद्रकांता टीपू सुल्तान द ग्रेट मराठा युग बेताल पच्चीसी बहुत सारे मेरे बड़े बड़े प्रोग्राम्स काफ़ी हिट हुए सक्सेसफुल हुए फिल्में भी ज़िद्दी अर्जुन पंडित है वो बहुत सारी करीब सौ डेढ़ सौ फिल्में भी की और बहुत लंबा सफ़र है अच्छा लगा गुजराती में फिल्में की रोमियो ने राधिका और और भी एक दो फिल्में की तेलुगु में फिल्म की तच शी चुडू रवि रवि तेजा रवि तेजा के साथ यश के साथ मैंने कन्नड़ में फिल्म की गज केसरी और चाइनीज़ फिल्म की है इंटरनेशनल तो बहुत लंबा सफ़र रहा है बहुत अच्छा सफ़र रहा है मैं समझता हूँ कि हमारी जो फिल्म इंडस्ट्री है चाहे वो कहीं की भी फिल्म इंडस्ट्री हो जो एक बार इस फिल्म इंडस्ट्री के परिवार में आ गया तो एक बहुत अच्छा प्रोफेशन है सच्चा प्रोफेशन है दिल से सब लोग काम करते हैं सब कलाकार होते हैं और यहाँ पर झूठ छल कपट बहुत कम है है लेकिन बहुत एकदम ही कम है मतलब दो तीन चार दस परसेंट होगा बाकी सब सच्चे लोग हैं क्योंकि सब कलाकार हैं और सब धर्मों को मानने वाले सब मतलब क्या कहते हैं कि नेशनल इंटीग्रेशन जो बोलते हैं ना वो उसकी एक बहुत बड़ी मिसाल है हमारी इंडियन फिल्म इंडस्ट्री मैं सिर्फ बॉलीवुड की बात नहीं कर रहा हूँ सारी इंडस्ट्री चाहे वो गुजराती हो चाहे तेलुगु हो चाहे तमिल हो सब मिल के हम लोग काम करते हैं और हम लोगों का मकसद यही होता है कि पब्लिक को एंटरटेन करना है बहुत अच्छा लगता है मुझे एक थोड़ा सा मुझे लैंग्वेज का क्योंकि मैं गुजराती मदर टंग नहीं बोल लेता हूँ थोड़ी थोड़ी लेकिन मदर टंग नहीं होने की वजह से लेकिन हम लोग एज अ कलाकार एज आर्टिस्ट मैंने कन्नड़ में भी फिल्म की है उसमें मैंने डबिंग की तेलुगू पिक्चर में खुद डबिंग की गुजराती में मैंने डबिंग खुद की तो हम लोग एज अ कलाकार हम लोगों को ऊपर वाले की तरफ से भगवान की तरफ से अल्लाह की तरफ से ये होता है कि भाई हम कोई भी जबान उसी तरह से अच्छे से बोल सकते हैं और अडेप्ट कर सकते हैं और बहुत अच्छा लगता है नए ये गोपाल देसाई जैसा यंग मेकर या राकेश पांडे जैसे कलाकार इन लोगों के साथ काम करके कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है रोज और हालांकि मैं बहुत सीनियर हूं लेकिन आज भी ऐसा लगता है कि जैसा पहला दिन ही है मेरा सबसे हटके ये है कि गुजराती कॉमर्शियल सिनेमा का जो एक दौर चलता था अभी भी बहुत सारी गुजराती फिल्में हिट हो के आ रही हैं लेकिन एक कलर होता है एक्शन का और एक्शन कलर को उतारने में जो अभी हमारे गोपाल देसाई जी हैं प्रोड्यूसर डायरेक्टर इन्होंने कोशिश की कॉमर्शियल सिनेमा का टच इस बार पिक्चरों के अंदर दिया जाए जैसा कि पोस्टर देख के हमें लगता है और दूसरा इन्होंने काम किया कि जिसको आज ईद है तो बहुत सब सबकी तरफ से ईद हमारे शाहबाजबाजी को मुबारक हो पूरे की तरफ से, को, को आ, की तरफ से सब लोगों की तरफ से हमारी इंडस्ट्री में खुद खुदा ने कहते ना खुद, नवाज के इनको भेजा खूबसूरती से तो वही जी हैं जो हमारे बीच में मौजूद हैं गजब की पर्सनैलिटी जहाँ खड़े होते हैं इनका एक अपना अलग आउरा है और पहले इन्हीं से इसलिए शुरू करना चाह रहा हूँ कि इस फिल्म की जान भी यही है क्योंकि अगर ये जो कहानी तो वैसे सिंपल सी इन्होंने जो बताई लेकिन कहानी बड़ी अद्भुत है जो मैंने सुना है दो दोस्तों का प्रेम दो दोस्तों का प्यार एक गरीबी में भी जीते हुए एक अमीरी का जुनून ये है एकलो रबाड़ी जो बहुत बड़ा मैसेज देने वाला है ज़बरदस्त एक्शन इस फिल्म के अंदर आ रहा है और अगर उसमें शाहबाज जी का अगर फ्रेम रहे क्योंकि कैमरा ही खा जाते हैं मैंने देखा इनको कई बार जिस फ्रेम में खड़े हो गए और गलती से लग गया तो क्या खूबसूरती दिखती है उस फ्रेम के अंदर ही तो हमारे इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के लिए बड़े गौरव की बात है कि ऐसे महान कलाकार जो है अल्लाह ने हमें धरती पर दिया है और आज गुजराती फिल्म इंडस्ट्री में मुझे पूरा यकीन है कि इनके आने के बाद ये जो हमारी फिल्म का जो है कलर कॉमर्शल कलर जो देखना चाहते थे हम वो इसके जो है देखने को मिलेगा thank you, thank you. और साथ ही में इस फिल्म के अंदर जिस प्रकार से मेरी चर्चा हुई कि इसकी म्यूजिक और खास तौर पे जो है इसके एक्शन पे जो गोपाल देसाई ध्यान देने जा रहे हैं यह बहुत अच्छी बात है और इसको बहुत अच्छे ढंग से फिल्माया जाएगा और खास तौर तो पे देवा भाई जिन्होंने इज वेरी लीनियंट पर्सन इन्होंने बहुत सारी बड़ी क्या छोटी क्या मोर देन टू हंड्रेड मूवीज़ मैं तो गिन भी नहीं सकता हूँ इतनी फिल्मों का इनको अनुभव है एक्सपीरियंस है डाउन टू अर्थ पर्सन है ये और जैसे अभी शाहबाज भाई ने कहा कि हम छोटों से सीख रहे हैं मतलब ये बड़ा वृक्ष हमेशा फलदार होता है तो ये तो उनकी बात में बहुत मतलब बहुत बड़ी चीज़ है तो वैसे इन्होंने बहुत सारी फ़िल्में की हैं और ये भी इस पिक्चर के अंदर इस टीम में हैं आपके निर्माता टीम के अंदर हैं शायद बहुत कम आप इसमें ऐसे जाते हैं जल्दी तो लेकिन आप उसके अंदर जो है आप ख़ुद शिरकत कर रहे हो फिल्म वाकई बहुत बढ़िया खूबसूरत बनेगी ઓર મુજે યકીન હે કે આઠ લોકો જબ છબ્બીસ તારીખો સેટ પર હોંગે તો આ કંઈ અદ્ભુત નજારા આપ લોકો દેખને કો મિલેગા આપણે તો ગુજરાતી ફિલ્મમાં એવા પ્રકારનું એક્શન આવશે હવે આ પિક્ચરમાં કે તમે લોકો જોજો તો મજા આવી જશે અને મારી એના પહેલાંની પિક્ચર હતી લવનો ભવાડો હું અને મહાકાલભાઈ જોડે જોડે હતા એના પહેલાંની ફિલ્મ દીકરા રાગજે વરદીની લાજ એના પછી ગોવિંદની જાન રાધા ચાલી જાપાન દીકરા રાગજે વરદીની લાજ એના પછી રજવાડી છીએ માનભેર રહીએ દીકરમભાઈ જોડે તો ઘણી પિક્ચરો હું કરી ચૂક્યા છું ગુજરાતીમાં અને ગોવિંદ ઠાકોર નામથી મને આશીર્વાદ મળ્યું છે ગુજરાતી ફિલ્મ ઇન્ડસ્ટ્રીમાં તો અને મને આ પોઝિટિવ વાઇબ્રેશન થાય છે આ પિક્ચરથી એકલો રબારીથી તો આપણે મળીને કરીએ અને જમાઈએ ધૂમધામથી ધામધૂમ અને આજે અમે લોકોએ લોન્ચ કર્યું છે બે પોસ્ટરો આજે લોન્ચ કર્યા છે એટલું રબારી અને બીજું આ પ્રાણ પ્રીતના બંધન આ બે પિક્ચરનું અમે લોન્ચિંગ કર્યું છે એની અંદર હવે પિક્ચર પૂરું થવા આવ્યું છે અને ટૂંક સમયમાં તમને જોવા બી મળશે અને શાબાસ ખાન અમારી જોડે બોમ્બેથી અને અમારું તો ગર્વ કહેવાય કે અમે એ લોકોને પિક્ચરમાં જોતા પહેલાં એટલે અમને એટલી બધી ખબર પડતી રહી પણ ખરેખરમાં સર યુ અમને બહુ હા તમને જોઈને સર એકદમ બહુ આનંદ ફીલ થાય છે અને ચોક્કસથી અને પિક્ચર આપ જોજો ચોક્કસથી કંઈ સરસ લઈને આવી રહ્યા છે અને સ્ટોરી એવી છે કે જે રબારીઓની અંદર જે ઓલ્ડ સ્ટોરી હતી જે રબારીઓ આવ્યા પહેલાં અને કેવી રીતે અહીંયા વસ્યા એની અંદર બી થોડું અંદર ક્યુ બતાવ્યું છે અને મજા આવશે પબ્લિકને જોવાની અને આનંદ આવશે ક્લો રબારી બહુ અચ્છી મૂવી હે ઓર ઈસ ફિલ્મ મેં દરબાર રબારી પ્લસ પટેલ નો જાતો કંઈ કોમ્બિનેશન કર કે મૂવી બનાવી હોઈએ અચ્છી મૂવી ઓર અચ્છા મેસેજ બી દેતી એ મૂવી

અને એ પણ આપણા ગુજરાતી ઇન્ડસ્ટ્રીઝના કલાકારોની સાથે સાથે બોલિવૂડના પણ આર્ટિસ્ટ અહીંયા આપણી સાથે શાબાસ ખાનજી છે તો એક ગુજરાતી ઇન્ડસ્ટ્રીઝ માટે પ્રાઉડ કરવાની બાબત છે કે ગુજરાતની અંદર આવી ફિલ્મો બને છે અને કંઈક નવું પીરસવાની વાત ગુજરાતી ઇન્ડસ્ટ્રીની અંદર થઈ રહી છે સર આ ફિલ્મ બનાવી રહ્યા છે અમારા ગોપાલજી અને ફિલ્મની સ્ટોરી અમે સસ્પેન્સ રાખીએ છીએ કારણ કે ફિલ્મ કંઈક અલગ છે એટલે જ્યારે તમે ઓન ફ્લોર થિયેટર માં જોવા જશો ત્યારે તમને ખ્યાલ આવશે સ્ટોરી બહુ અલગ છે ના ઓલ શૂટિંગ ગુજરાત રાજસ્થાન ને આજુબાજુના વિસ્તારમાં સર રિપોર્ટ સંજીવ રાજપૂત સાથે અનિલ પટેલ ટીવી નાઇન ગુજરાત અમદાવાદ જોતા રહો ટીવી નાઇન ગુજરાત નિર્ભય નિષ્પક્ષ નિરંતર